राजधानी ठाब है कफ सिरप राकेट बरमुंडारू राज्य बाहर को चालाण होता बेले माड़ी बसिला पुलिस प्राय 2400 कफ सिरप बोतल जबत होती घटना दुई जन को गिरफ करिछि भरतपुर थाना पुलिस। गिरफ दुई अभियुक्तों ना दिलीप दरदा और आशीष कुमार साहू। दुई अभियुक्तों घर नयागढ़ अंचल में मंचेश्वर से भड़ा घर नहीं रही। मंचेश्वर अंचल एमएस फार्मारू कफ सिरप जाऊला 2400 बोतल दाम आनुमानिक 5 लाख टंका हेबो। आवश्यक स्थले एमानंकु रिमांड नियाजिबो बोली कहिसंती जोन 3 एसीपी प्रदीप राउत। दिलीप बरा और जड़े आशीष कुमार साहू से दुई जन घर नयागढ़ में किंतु से रिसेंटली भड़ा रोचंती आम मंचेश्वर एरिया से दुई जन को आम धरी पचरा उचरा कला आम जाना कहलु तांकर जे अछंती प्रोपाइटर जे अछंती प्रवीण कुमार दास तांकर घर भी नयागढ़ में से जो अडल्टरेटेड कफ सिरप इत्यादि ड्रग मान सब प्रोक्योर करती बाहर स्टेट रु प्रोक्योर करती एवं तांकर गोटे से फार्मा आमर तांकर गोटे फार्मा कंपनी अच्छी जोटा कि एमएस फार्मा केयर नाम से मंचेश्वर अच्छी सेठी से प्रोक्योर करती एवं तापर डिफरेंट एरिया को डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट आम ओडिशा रे से सप्लाई करती मोर प्रॉफिट पाए। आज से सेटा ही बरमुंडा बस स्टैंड रु ऑटो द्वारा विभिन्न जगह को से पठाउथिले आमे खबर पाई कि ताको धरते से माने विभिन्न प्रकार टैबलेट जमती अल्प्राक्स ग्रुप रो एमाने यूज करती अल्प्राजोलम टैबलेट एमाने यूज करिसंती ताको मिसै की कफ सिरप सहित माने मिसै की से हाई रेट हम हाई निशा हम बोली एगुड़ा सब कर इलिगाल अहमदाबाद प्रोक्योर करे बोली जहाँ जना पड़ी बट सी प्रोपाइटर निजे प्रवीण दास को जिते बड़े आम आप्रेहेंड करूँ कथाटा प्रकृत से आउ कौट कौट आने से भी क्लीयर है।